हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त जय किशोर शर्मा और आप देख रहे हैं ऑडियो बडौल यूट्यूब चैनल। तो हमारे चैनल पर दोस्तों आप लोगों का स्वागत है दोस्तों। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक 7805 रेगुलेटर आईसी के ऊपर, जो कि आप लोग जो कमेंट करते हैं उसमें पूछते हैं कि सर हमारे ब्लूटूथ में हमिंग आता है, कैसे ठीक करें। तो भैया इसमें आपको यही बात अब पूरा वीडियो में चलेगा, जो कि आपको इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो आप पूरा वॉच कर लेने के बाद आपको लास्ट में एक रिजल्ट निकल जाएगा कि हाँ भैया हम इस ब्लूटूथ को क्या गलती करते हैं जो हमारा हमिंग आता है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए फटाफट टाइम को व्यर्थ ना करते हुए शुरू करते हैं। तो दोस्तों समझ लीजिए, जैसे कि आपको ऊपर दिख रहा होगा वीडियो पे कि आपका इसका एक इमेज दिख रहा होगा कि उसमें किस तरह से दिया हुआ है, और आप थंबनेल भी देखे होंगे, उसमें भी आपको दिया था कि किस तरह से हमें रेगुलेटर आईसी को फ़िल्टर करने के लिए, अच्छी वोल्टेज उसका मापने के लिए कैसे फ़िल्टर करेंगे। और फिर भी आपको हम इस वीडियो में आपको एक डायग्राम के जरिए समझाने की कोशिश करता हूं, जो कि आप समझ पाएँ। ठीक है दोस्तों, जैसे समझ लीजिए हमारा ये रेगुलेटर आईसी है, जैसे कि हमारा 7805 होता है, जो किसी भी सर्किट में आप देखेंगे तो 7805 से आपको रेगुलेट होकर आपको मिलता है। जैसे यहाँ पर 7805 हो गया। ठीक है दोस्तों, और इसमें 3 पिन होता है, यहाँ से 3 पिन होता है। ठीक है, इस 3 पिनों में से आपको एक जो पहला वाला पिन होता है, जैसे 7805 लिखा होता है आपके सामने रहेगा, तो उसमें जो पहला पिन होता है दोस्तों, ये हमारा इनपुट का पिन होता है। ठीक है दोस्तों, ये हमारा इनपुट का पिन होता है। हम कहाँ पे फॉल्ट करते हैं जिस वजह से हमको ब्लूटूथ में हमिंग आ जाता है, इस वजह से एम्पलीफायर में वो हमिंग ज़्यादा चला जाता है, तो उसको आपको दूर करना है तो इस वीडियो को पूरा वॉच करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, और ये हमारा जो दोस्तों होता है, ये हमारी आउटपुट के सेक्शन होता है, ये लास्ट पिन। और ये बीच वाला जो होता है दोस्तों हमारा, ये ग्राउंड होता है दोस्तों, जिसे हम माइनस बोलते हैं, अर्थिंग बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, तो हम लोग इसको क्या करेंगे, जो हमारा ब्लूटूथ में हमिंग नहीं आएगा। आप किसी भी सर्किट में देखेंगे तो ज़्यादातर यहाँ से इनपुट होता है 12 वोल्ट, और यहाँ से आउटपुट ले लेते हैं 5 वोल्ट। ठीक है, और यही हमारा ब्लूटूथ कार्ड को चला जाता है, एक ग्राउंड और एक ये हमारा ब्लूटूथ पैनल है, और यहाँ पर चला जाता है, जिससे हमको यहाँ पर रन होता है हमारा ब्लूटूथ कार्ड। ठीक है दोस्तों, तो अभी इसमें गलती क्या करते हैं, जो हमारा गलती है उसको हमको सुधारना है। कैसे सुधारना है, थोड़ा वीडियो को हम जूम कर लेते हैं ताकि आपको अच्छी तरह से मालूम पड़े। जैसे कि हम देख लीजिए, जैसे हम इस डायग्राम को हम दूसरा बना लेते हैं। वीडियो थोड़ा बड़ा हो जाएगा, पर दोस्तों आपको सीखने का नॉलेज पूरा मिलेगा, इसका मैं गारंटी लेता हूँ। जैसे कि मैं इसको बना रहा हूँ, ये समझ लीजिए यहाँ स्क्रू कसने का हो जाता है, और ये हमारा 7805 हो गया। ठीक है दोस्तों, और इसमें 3 पिन जो आया है, इस 3 पिनों में ही हमको पूरा हिसाब लगाना है कि कैसे हमको रेगुलेट करना है। ठीक है दोस्तों, जैसे समझ लीजिए हम यहाँ से हमको 12 वोल्ट आ रहा है, 12 या 20 कोई भी हो, 18 वोल्ट कुछ भी हो। इसके ऊपर आप 9 वोल्ट से 20 वोल्ट तक दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम इससे ऐसी को नहीं होने वाला है, लेकिन आउटपुट में आपको 5 वोल्ट ही देगा, इससे आपको घबराना नहीं है। ठीक है, अब ये जो हमारा एक वायर आउटपुट का जा रहा है, यहाँ जो एक इनपुट में आ रहा है, और ये जो हमारा एक ग्राउंड जा रहा है माइनस वोल्ट। ठीक है दोस्तों, इसी में हमको काम करना है। करना क्या है दोस्तों, सिंपल है। आप एक यहाँ पे काम कीजिए, इस जगह पे आपको सबसे पहले एक पोलर कैपेसिटर लगाना है। यहाँ से आपको एक पोलर कैपेसिटर लगाना है, सॉरी प्लस माइनस गलत हमने दे दिया। यहाँ से हमें प्लस रहेगा, जो कि यहाँ से 12 वोल्ट प्लस आ रहा है, और इस तरफ से हमारा माइनस रहेगा। ठीक है दोस्तों, ये माइनस की तरफ माइनस कैपेसिटर को रखना है। इसका वैल्यू आप क्या रखेंगे, जैसे कि 5 वोल्ट का है, और ये 12 वोल्ट से लेकर के हमको 9 वोल्ट से लेकर के 20 वोल्ट तक देना है इसको। तो हम क्या दे रहे हैं इनपुट में इसको, वो आप कैलकुलेशन कर लीजिए कि हम अगर 12 वोल्ट का दे रहे हैं तो यहाँ पर हमारा 16 वोल्ट तक का कैपेसिटर चल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, 16 वोल्ट हो गया इसका, लेकिन इसका माइक्रोफेरेड कितना रखना है, यूएफ मतलब कितना रखना है, इसका यूएफ अब रख लीजिए 100 से नीचे आप कुछ भी रख सकते हैं, जैसे 0 पॉइंट से लेकर के 33, 20, 50, या फिर इसको करते करते आप 100 यूएफ तक लेके जा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये 100 यूएफ तक आप रख सकते हैं। यहाँ पे जो आप दे रहे हैं इसको, यहाँ पे आपको 100 यूएफ तक रख सकते हैं। ठीक है, इसके बाजू में फिर से एक काम क्या करना है, एक छोटा सा वैल्यू का नॉन पोलर कैपेसिटर यहाँ पे आप ऐड करना है। इनपुट सेक्शन जिधर से हमारा इनपुट हो रहा है दोस्तों, ये रेगुलेटर आईसी को उस तरफ से इसके एकदम बिल्कुल बाजू में एक दे देना है। चाहे आप डिज़ाइन कर रहे हैं पीसीबी पे, या फिर आपको पीसीबी में लगा हुआ है, तो भी कैसे भी एडजस्ट करके आपको इसको दे देना है। और सेम प्रोसेस आपको आगे देखना है। जैसे कि यहाँ से एक ब्लूटूथ का एक वायर लेते हैं ब्लूटूथ में ग्राउंड करने के लिए, तो सेम प्रोसेस इसमें भी रहेगा, लेकिन इसमें भी आपको यहाँ पे एक छोटा वैल्यू का नॉन पोलर कैपेसिटर लगा देना है।
इसमें आप क्या करेंगे, ये वाला आगे रखिए इधर में या फिर इधर में, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं, लेकिन यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे नॉन पोलर कैपेसिटर जो है वो यहाँ पे रहेगा और पोलर वाला जो है यहाँ पर रहेगा, ठीक है। और इसमें आप क्या करेंगे, इसमें आपको यहाँ से एक यहाँ तक एक पोलर कैपेसिटर लगाना है, ठीक है। इसमें माइनस प्लस देख के आपको लगाना है, जैसे कि इधर का माइनस है तो माइनस की तरफ माइनस रखना है, प्लस की तरफ प्लस रखना है, और फिर यहाँ से आप 5 वोल्ट ब्लूटूथ कार्ड को दे दीजिए। कोई नॉइस आपको कहीं से नहीं आएगा, गारंटी के साथ मैं बोल रहा हूँ। अब इसको करके देखिए, ठीक है दोस्तों। तो हमारे चैनल पर आए अगर पहली बार, तो वो अपने भाई को सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज़, और लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, और दूसरे दोस्तों में आप चाहे तो शेयर कर सकते हैं ताकि उनको भी सीखने को मिलेगा, ठीक है दोस्तों। तो आपने पूरा वीडियो देखा, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।